بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا صدق الله العظيم. محترم سامعین گرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الطلاق کی پہلی آیت کی تلاوت کی گئی ہے. اس کا ایک درس جو ہے کل مکمل ہوا تھا سورۃ طلاق کے بارے میں، کہ یہ کس سورے کا جوڑا ہے، سورۃ تحریم کا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے صالح جوڑے کے جو ہے کیا کیفیات ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. ایک صالح بیوی کون ہے، صالح شوہر کون ہے؟ تو صالح شوہر وہ ہے جو بیوی کے اچھے حقوق ادا کرے، صالح بیوی وہ ہے جو شوہر کے لیے اچھے سے حقوق ادا کرے. لیکن صالح جوڑا کون ہے؟ تو صالح جوڑا وہ ہے جو شوہر بیوی کے حقوق و فرائض ادا کرتے ہوئے حدود اللہ کا لحاظ کرے، اور اللہ تعالیٰ کے جو ہے حدود کے، اللہ تعالیٰ کے قاعدے قانون کے جو ہے پابندی کرے، یہ صالح جوڑا ہے. اب شوہر بیوی میں جو ہے ایکسٹریم معاملہ ہونے کے زیادہ چانس رہتے ہیں، اور شیطان کا بھی سب سے بڑا ٹارگٹ جو ہے یہی رہتا ہے کہ کسی طرح سے جو ہے گھر کو ڈیمیج کیا جائے. اور وہ حدیث آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابلیس جو ہے وہ ڈیلی جو ہے اپنا اسٹیج سجاتا ہے، اور اس میں جو ہے اپنے چیلے چپاٹے کو جو بھیجتا ہے تو پھر رپورٹنگ لیتا ہے کس نے کیا انجام دیا. تو سب آدمی جو اس کا چیلے چپاٹے رہتے ہیں وہ آ کے رپورٹ دیتا ہے کہ میں نے آج یہ کر دیا یہ کر دیا، لیکن وہ سب کو لائٹلی لیتا ہے، کچھ نہیں کیا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لیکن اس میں سے کوئی آتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے جو ہے شوہر بیوی میں طلاق کرا دیا، سیپریشن کرا دیا. تو اس کو کھڑے ہو کر کے گلے ملتا، جھپی دیتا ہے اور کہتا تم نے اصل کام کیا، یہ اصل تم نے ڈیمیج کیا کہ ایک گھر برباد ہوا ہے تو اب پورا خاندان برباد ہوگا. اب پہلی اینٹ ہی گڑبڑ ہو گئی تو اب جو ہے اوپر تک پورا گڑبڑ جائے گا. تو اس لحاظ سے جو ہے اگر شیطان کی یہ خواہش ہے تو رحمان کی کیا خواہش ہوگی کہ گھر مضبوط ہونا چاہیے. کیونکہ سوسائٹی کو مضبوط کرنے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فارمولہ ہے وہ یہی ہے کہ گھر مضبوط ہو، خاندان مضبوط ہو جائے گا. خاندان کے جو تین ڈائمنشن ہیں، شوہر بیوی، اولاد والدین اور بھائی بہن، یہ تینوں کو مضبوط کر دو، فیملی مضبوط ہو جائے گی. تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا، لیکن اس معاملے میں جو ہے محبت میں بھی جو ہے کوئی ہمارا لمٹ کراس نہ کرے، اور جو ہے غصے میں بھی لمٹ کراس نہ کرے. اب طلاق کے تعلق سے تو باتیں ہو گئی تھی کہ اگر آدمی کا جو ہے نہیں نبھ پا رہا ہے، بیوی بات نہیں مان رہی ہے، تو چار اسٹیپ پہلے لینے ہیں. کہ پہلے نمبر پر بیوی کو واضح و نصیحت کی جائے گی کہ تھوڑا سا سنبھل جاؤ، اس سے بھی نہیں ہوگا تو اس کو اپنے خوابگاہ سے الگ کر دیا جائے گا تنبیہ کے طور پر، اس سے بھی نہیں ہوگا تو تھوڑی سی سرزنش کے لیے جو اس کو پنشمنٹ دی جائے گی، اور اس سے بھی نہیں ہوگا تو خاندان کے بڑے بزرگوں کو انوالو کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ معاملہ سارٹ آؤٹ کر کے دیجئے. اور اگر اس سے بھی نہیں ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ شوہر کو کہتا ہے کہ ایک طلاق دو پاکی کی حالت میں بنا صحبت کی ہوئے، اور پھر اس کو عدت کے لیے چھوڑ دو اور وہ تمہارے گھر میں عدت گزارے. کیونکہ یہ عدت بھی جو ہے یہ آخری لاسٹ چانس ہے. تو یہ 3 مہینے کا پیریڈ بنتا ہے، تو یہ 3 مہینے میں اگر کوئی کسی کے چڑھانے اڑھانے سے معاملہ ہو گیا ہے، یا وقتی طور پر جو ہے جذباتی آدمی ہو گیا ہے، یا کوئی جو ایکسٹرنل فیکٹر جو کام کر گیا جس کی وجہ سے غصہ وغیرہ آ گیا ہے، دو خاندان میں لڑ گیا، پتہ چلا کہ جو ہے
अब उस खानदान की लड़की इस खानदान का लड़का है तो उसमें भी थोड़ी सी गर्मी आ गई, तो अब वो लड़ाई जो है 2-3 महीने में कमज़ोर पड़ जाएगी, तो इधर भी गुस्सा ठंडा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये जो 4 के बाद एक तलाक दिया गया है, ये तलाक के बाद भी अभी चांस है। अब वो क्या है कि इद्दत जो है वो तुम्हारे घर में गुजारे, ना तुम उनको निकालो ना वो घर से निकले। तो इसमें भी हो सकता है कि अल्लाह तबारक व ताला मुवाफ़क़त का कोई रास्ता निकाल सकता है। तो आम तौर से आप देखेंगे कि हमारे यहाँ जो है वो तलाक की जब नौबत आ जाती है तो जो है वो न शौहर अपनी बीवी को जो इद्दत गुजारने की फैसिलिटी देता है कि हमारे घर में रहो, और ना जो है बीवी ही रहने के लिए तैयार रहती है। तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि ये हमारे बनाए हुए हुदूद हैं, और जो इसको क्रॉस करेगा तो वो जालिम होगा। तो इस लिहाज से मैं कहता कि हमारे यहाँ नमाज रोज़े पर तो बहुत ज़्यादा फोकस रहती है कि एक एक बारीकी देखते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या बताया, रसूल ने क्या बताया, और ये अच्छी बात है, लेकिन ये सब मामलात भी तो अल्लाह ताला के बताए हुए हैं। जैसे अल्लाह तबारक व ताला ने मुसलमान अल्लाह तबारक व ताला को कितना सीरियस लेता है, वो आयली ज़िंदगी में आप जा कर के देख लीजिए कि आज के दौर में शौहर बीवी में घर में हावी कौन है। तो गैर मुस्लिम के यहाँ भी बीवी हावी है, तो क्या मुसलमान घर में कौन हावी है? और अल्लाह ताला ने हावी किसको बनाया है? अर्रिजाल कव्वामून अला निसा, अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने शौहर को हाकिम बनाया है घर का, लेकिन वो महकूम के तरह ज़िंदगी गुजार रहा होता। कुछ सालों के बाद तो बीवी ही के पूरे डिसीजन रहते हैं, यहाँ तक के बच्चे बच्चियाँ कहाँ पढ़ेंगे वो पूरा वो फैसला करती है, शादी ब्याह कहाँ होंगे, कैसे होंगे, किस तरह होंगे, सब उसी की चलती रहती है। अच्छा अच्छा दीनदार आदमी सरेंडर कर जाता है कि मैं तो चाहता हूँ सुन्नत पे शादी करना, लेकिन घर की औरतें नहीं मानती हैं। तो भाई अल्लाह ताला ने आपको कवाम बनाया था तो आप महकूम कैसे बन गए? तो इस लिहाज से जो है वो नमाज रोज़े में जो है हम लोग पाबंदी करते हैं, लेकिन शरीयत की पाबंदी जो है फिर जो आयली ज़िंदगी में है वो तो नज़र ही नहीं आती। तो इसी तरह गैर मुस्लिमों में तलाक हो जाती है और औरत अपने मैके चली जाती है, और मर्दों में भी जो है तलाक हो जाती है तो वो ससुराल में इद्दत नहीं गुजारती है बल्कि मैके में गुजारती है। ये बिल्कुल कुरान के ख़िलाफ़ बात है, ये अल्लाह के हदूद को लिमिट करने के क्रॉस की बात है। और अल्लाह ताला ने कहा जो लिमिट क्रॉस करेगा तो वो जुल्म करेगा अपने आप पर। तो इस लिहाज से कल जो है मेरी बात हुई थी तलाक के बारे में कि तलाक जो है वो समझिए 3 किस्म है। एक यह है कि मर्द जो अपने तरफ से खुलासा करेगा यानी निकाह को ख़त्म करेगा उसको तलाक बोलेंगे, बीवी जो है अपने डिमांड पे जो है सेपरेशन चाहेगी तो उसको खुला बोलेंगे, और जो है अगर जो है बीवी मुतालबा करे कि मुझे तलाक दे दो लेकिन शौहर नहीं दे रहा है तो काजी को रुजू करेगी, और काजी के ताकत के ज़रिए से निकाह को जो ख़त्म किया जाएगा उसको फस्ख बोलेंगे, ख़त्म करना। और फिर तलाक एक रजी होता है, तलाक बाइन होता है, और तलाक मुगल्लिजा होता है। इद्दत के दरमियान रुजू कर लिए हैं तो तलाक रजी कहलाएगी, उसमें ना बीवी की मर्ज़ी मालूम करने की ज़रूरत है, ना नया महर देने की ज़रूरत है, ना निकाह पढ़ाने की ज़रूरत है। लेकिन इद्दत गुजर जाने के बाद वही तलाक जो तलाक बाइन हो जाएगी, लेकिन उसमें भी जो है एक चांस है कि बीवी को रुजू किया जा सकता है, लेकिन अब बीवी की मर्ज़ी भी मालूम करनी पड़ेगी, नया महर भी बांध सकती है और नया निकाह भी पढ़ाना पड़ेगा। और इस तरह अल्लाह तबारक व ताला ने तलाक दे करके रुजू करने का 2 चांस अल्लाह ताला ने हर शौहर को दिया है। तीसरे मर्तबा अगर दे दिए तो फिर वो हमेशा के लिए हराम हो जाएगी, इसको बोलते हैं तलाक मुगल्लज। अब उसमें एक ही चांस है लक बाय चांस वाला कि वो और कहीं शादी करे और उसको भी लक बाय चांस वो तलाक दे दे, तो फिर वो पहले शौहर के लिए जायज़ हो सकती है, वरना जो है वो हमेशा के लिए हराम हो जाएगी। तो इस लिहाज से जो है तलाक के बारे में तो तफसील से बात आ गई। आज जो है अल्लाह तबारक व तआला ने देखे कि या अय्युहन नबी इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, जब तुम लोग औरतों को तलाक दो। तो अब यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम लोग, तो इसमें महजूफ होगा कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मर्दों को हुक्म दीजिए या ये पैगाम पहुँचा दीजिए कि जब तुम तो लोग तलाक दो तो ऐसा करना, यानी लीडर को मुखातब करके उनके फॉलोवर को जो मैसेज देना है कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जो है अपने उम्मती को बता दीजिए
कि जब तुम लोग अपनी बीवियों को तलाक दो तो फतल्लिकुहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना, तो उन्हें तलाक दो इद्दत के एहतमाम के साथ, अब वहसुल इद्दत, और इद्दत को अच्छी तरह काउंट करो, अब वत्तकुल्लाह रब्बकुम, और अल्लाह को नाराज करने से बचो जो तुम्हारा परवरदिगार है, अल्लाह तुखरिजूहुन्ना मिन बुयूतिहिन्ना, अन्ना उन्हें निकालो अपने घरों से यानी इद्दत के दरमियान, अवला यखरुजना, अन्ना वो खुद निकलें, इल्ला यातीना बेफाहशति मुबय्यना, सिवाय ये कि वो बहुत ही खुला फहश काम कर बैठे तो उसको घर में रखना जो मुनासिब नहीं है, तब तो उसको महके रवाना कर सकते हैं, लेकिन कोई जो है छोटा मोटा मामला है, बात बढ़ते बढ़ते बढ़ गई है, अब वो जो है कंप्रोमाइज़ के लिए तैयार नहीं, ये कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है, तो उसमें यह है कि इद्दत वो घर ही में गुजारे। अब असल वर्ड आ रहा वतिलका हुदूदुल्लाह, और ये अल्लाह के हुदूद हैं, ये अल्लाह के बाउंड्रीज़ हैं, वमन यतअद्दा हुदूदल्लाह, और जो कोई अल्लाह के हुदूद को फलांगेगा, तजावुज़ करेगा, क्रॉस करेगा, फ़क़द ज़लम नफ़्सह, तो उसने अपने जानों पर जुल्म किया। अब जैसे एक बाउंड्री बना दीजिए कि आप इधर लेडीज से कोई नहीं जाएगा, या इधर जो है सिक्योरिटी के एजेंसी रहते इधर नहीं जाएगा, आगे जो है ओपन वायर लगा दे कोई, आप कोई ज़बरदस्ती चला जाए वो वायर में जल जाए, तो कहेगा कि भाई तुम खुद अपने आप पे जुल्म क्यों, यहाँ पे लिखा हुआ था कि कोई आगे ना जाए, तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो लिमिट क्रॉस करेगा तो वो मेरे पनिशमेंट के अंदर आ जाएगा, और जब मैं पनिशमेंट देना शुरू करूँगा तो ये नहीं कहेगा कि अल्लाह जुल्म कर रहा बंदों पर, बल्कि तुमने खुद जुल्म को दावत दी कि हाँ आओ मुझे जो है सजा दो। ला तदरी लाल्लाह युहदिसु बाद ज़ालिका अमरा, अब अल्लाह ताला ने जो है इसका राज खोला कि ये इद्दत घर में क्यों गुजारे, एक तो इद्दत क्यों गुजारे और फिर ससुराल में क्यों गुजारे, शोहर के घर में क्यों गुजारे, उसका अल्लाह ताला ने हिकमत बयान किया कि तुम नहीं जानते हो कि अल्लाह तबारक व ताला इसके बाद कोई मामला पैदा कर सकता है, कोई जो है मुआफ़त की सबील रास्ता कर सकता है, 3 महीना एक औरत जो घर में रहेगी तो हो सकता है कि उसको रहम आ जाए, अगर इसके तरफ से ज़्यादती हो या उसके तरफ से ज़िद हो तो 3 महीना में वो अपने जो है नज़र सानी मामला पे कर ले और कहे कि चलो अब हम लोग जो है ठीक ठाक से रहते हैं, वक्ती गुस्सा जो है 2-4 रोज़ में ये हो जाता है, तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि ये इद्दत जो है इसके बहुत बलीग हिकमत है, तुम नहीं समझते, अल्लाह ताला के इल्म पर तो यकीन है, अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा जानने वाला है, अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा हकीम है, तो अल्लाह ताला के फ़ैसले पर जो है राज़ी रहो और अल्लाह ताला जो बता दिया है उसको मानो। तो इद्दत की बुनियादी जो है चीज़ क्या है, नंबर एक ये जो है कि इद्दत से जो है ये सेपरेशन हो जाता है कि औलाद वगैरह के बारे में जो है मामला खलत मलत नहीं होता, क्योंकि इद्दत में जो सबसे बड़ी पाबंदी है क्या है कि वो कहीं शादी नहीं कर सकती, तो औलाद वगैरह अगर है पिछले शोहर का तो वो क्लियर हो जाता है, और औलाद ही की वजह से जो विरासत का मामला टेंशन में आ जाता है, विरासत आप बांट चुके हैं उसके बाद कोई बच्चा जो है वो पैदा हो गया है तो आप कहेंगे सब तो बट गया, आप कहाँ से ला के दिया जाए, तो इद्दत के दरमियान तक रुक जाओ मामला, देख लो अगर इसके पेट में बच्चा है तो वो हो जाने दो, नहीं है तो वो क्लियर हो जाने दो हैज के बाद, तो इस लिहाज से इद्दत से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। और दूसरा प्रॉब्लम अल्लाह ताला ने यह कहा तलाक वाले मामले में कि अगर जो है वक्ती जज्बाती अंदाज में दे दिया है तो वो जब घर में रहेगी तो हो सकता है कि धीरे धीरे अल्लाह ताला मुआफ़त पैदा कर दे, और शौहर भी बीवी को रखना नहीं चाहता घर में क्योंकि भाई उससे नाराज़ है तभी तो तलाक दिया है, बीवी भी जो है अड़ी हुई है रहना नहीं चाहती है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का ऑर्डर है इस वजह से रुकी हुई है, तो अब अगर दोनों शौहर बीवी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की वजह से अपने गुस्से को बर्दाश्त करके रखी हुई है तो अल्लाह तबारक व तआला दिल को फेर सकता है या नहीं फेर सकता, अल्लाह ताला के ऐसे जोड़ा पर हम आएगा कि नहीं आएगा, तो अल्लाह ताला ने कहा तुम थोड़ा सा इम्तहान में पास होकर के तो बताओ, हम जो है दिलों को फेरने वाले हैं, ऐसे जो है जानी दुश्मन रहते हैं जिगरी दोस्त बना देते हैं हम लोग, अल्लाह ताला कर देता कि नहीं कर देता, अल्लाह ताला ने कहा तुम मेरी बात मानो और तुम इद्दत जो है अपनी बीवी का अपने घर में गुजारने का मौका दो और वो भी यहीं पर गुजारे, इंशाल्लाह अगर ज़र्रा बराबर भी खैर होगा मामले में तो वो मैं मुआफ़त कर दूँगा। ला तदरी लाल्लाह युहदिसु बाद ज़ालिका अमरा, तो अब जो है आज मैं जो है इद्दत के बारे में जो है वो आज आपको मैं एजुकेशन दे देता हूँ ताकि आपको कहीं पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। तो 4-5 टाइप के इद्दत हैं वो जानना बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर से जो है ज़िंदगी में मैटर ना भी आए तो आप
आज के दौर में सोशल मीडिया का ज़माना आ गया है और लोग जो है एक दूसरे से मिलते जुलते बहुत, तो यकीनी बात है सवालात वगैरह भी गैर मुस्लिमों की तरफ से आते रहते हैं, तो उसमें आप बात कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं। अब आप ही जो डार्क में रहेंगे कि पता नहीं हमारे यहाँ इद्दत का क्या मामला है, शाहबानों का केस क्या हुआ था नहीं हुआ था कुछ मालूम ही नहीं, तो क्या आप बात कर पाएंगे? तो बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आप जो ज़ाय कर देंगे। तो इस लिहाज से आपको अच्छी तरह मालूम रहे तो मैं जो ब्रीफली बता देता हूँ कि इद्दत जो है वो तीन चार तरह का। एक तो यह है कि अगर किसी बीवी का शौहर का इंतकाल हो गया है तो इंतकाल में सबसे ज़्यादा जो है वो इद्दत की मुद्दत है, और वो क्या है? 4 महीना 10 रोज़। ये अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में बताया, 4 अशहर, 4 महीना 10 रोज़ जो है वो इद्दत गुजारेगी, यानी शौहर का सोग भी मनाएंगी और फिर जो है वो दूसरा निकाह भी नहीं करेगी। तो एक ये हो गया। दूसरी बात यह है कि तलाक वाली हो या वफात वाली हो यानी बेवा हो, दोनों सूरत में अगर वो हामला है, पेट में उसको बच्चा है, प्रेग्नेंट है, तो जिस रोज़ वो जो है उसका जो है डिलीवरी होगी उस रोज़ उसकी इद्दत पूरी हो जाएगी। अब ये डिलीवरी जो है 10 दिन के अंदर भी हो सकती है, 9 दिन के अंदर भी हो सकती है, 9 महीने बाद भी हो सकती है। तो अगर 9 महीने बाद डिलीवरी हो रही है तो 9 महीना बाद वो इद्दत से बाहर निकलेगी। इद्दत से बाहर निकलना से मुराद ये है कि वो दूसरा निकाह नहीं करेगी, और अगर 9 दिन के अंदर ही हो जाती है तो 10वां दिन वो निकाह कर सकती है। अब ये है कि वो जो नफास वाला खून है तो उससे जब पाक होगी तब शौहर के पास जाएगी, वरना निकाह पूरा पढ़ा सकती है। तो इस लिहाज से ये मसला हल हो गया कि बेवा के लिए तो 4 महीना 10 दिन है, ये एक नॉलेज की बात मिलेगी। दूसरा यह है कि आप चाहे वो मुतल्लका हो या शौहर की वफात की वजह से बेवा हो गई है तो अब उसकी इद्दत कितनी है, तो उसमें यह है कि अगर वो प्रेग्नेंट है तो वो जो है वज़े हमल इसको बोलते हैं, डिलीवरी चाहे वो 10 दिन में हो जाए या 10 महीने बाद हो तो वो जो है उसकी मानी जाएगी। अब अगर वो प्रेग्नेंट नहीं है तब क्या है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि 3 क़ुरू है। अब 3 क़ुरू में हमारे यहाँ जो है वो बड़े बड़े फुकहा का इख्तिलाफ है, 3 हैज़ या 3 तुहर, वो बस 5-6 दिन का जो डिफरेंस रहता है तो समझिए कि 3 महीना है। तो मुतल्लका औरत जो है वो इद्दत गुजारेगी कितने दिन? 3 महीना। 3 यानी क्योंकि तलाक देने का स्टाइल किया अल्लाह ताला ने बताया था कि जब औरत हाइजा हो और हैज से पाक हो जाए और उसके सोहबत करने से पहले जो है तुम उसको तलाक दो। तो जैसे अगर वो 5 तारीख को हाइजा हुई, 10 तारीख को वो पाक हुई, 10 तारीख को गुसल उसूल करके फ्रेश हो गई, तो आप जो है तुम जो है 10 तारीख को उसको तलाक दे दो। तो अब यह है नेक्स्ट 10 3 जो है महीना गुजर जाएंगे तो उसकी इद्दत पूरी हो जाएगी। तो ये जो है मुतल्लका के लिए है कि अगर जो है वो हामला नहीं है, प्रेग्नेंट नहीं है तो उसके लिए 3 महीना, बेवा के लिए 4 महीना 10 दिन और मुतल्लका के लिए 3 महीना। अब अगर कोई औरत खुला ली है अपने तरफ से तो उसके लिए इद्दत की मुद्दत जो है वो सिर्फ 1 महीना है, क्योंकि इसमें जो है सिर्फ 1 महीना जो है वो वेरीफाई करना है कि जो है प्रीवियस शौहर का जो है वो बच्चा है या नहीं इसके पेट में। तो लिहाजा चूँकि ये खुद से जो है ली है तो अब यकीनी बात है इसमें रुजू करने का कोई मसला ही नहीं है, शौहर तो पहले से ऑलरेडी तैयार था, वो बीवी नाराज़ है कि मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती हूँ। तो उस लिहाज से जो है जब खुला लेगी तो वो जो है तलाक बाइन माना जाएगा, लेकिन उसकी इद्दत की मुद्दत जो है ओनली 1 हैज़ है। ये जो है अबू दाऊद में भी है और जामे तिर्मिज़ी में भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो है वाइफ ने जो खुला ली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सिर्फ 1 हैज़ तक जो तुम इंतज़ार करो, उसके बाद तुम दूसरा निकाह कर सकती। तो खुला वाली की जो इद्दत है वो ओनली 1 महीना है, मुतल्लका की इद्दत जो है वो 3 महीना है, बेवा की जो है 4 महीना 10 दिन है, और हामला की जो है वो वज़े हमल है, और बांदी वगैरह की जो है वो भी जो है 1 पाकी है। बांदी जो आती थी जंगों में तो अब यकीनी बात है कि बहुत बड़ा मसला आ गया था हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला के बारे में कि वो प्रीवियस शौहर के थी, उसका शौहर जो जंग खैबर में मारा गया था,
अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जब खैबर से वापस आ रहे थे तो एक मकाम पर ही जो है उनको जो है तैयार करके आप सल्लम को दिया गया था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रात गुजारे और फिर कल होकर के वलीमा किए। तो बहुत सारे लोग इतराज़ किए कि अभी तो इद्दत भी पूरी नहीं हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे निकाह कर लिया, जबकि अल्लाह ताला ने इद्दत की मुद्दत में निकाह करने से मना किया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जो है वो बात पे अमल क्यों नहीं किए? तो उसके बारे में खुद जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि बांदी की जो है जो कनीज़ है, बांदी है जो जंग में कैदी बन के आती है, तो उसकी इद्दत एक हैज़ है। तो वो जो है इसीलिए जो है खैबर तक जो इंतज़ार किया गया था, रास्ते में जब आप सल्लम को जो है आप सल्लम से जब निकाह हो गया था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सफ़िया बिनते हुयै को जो है उम्मे सुलेम अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वाइफ के माँ के हवाले कर दिए थे कि इनको आप अपने साथ रखिए और फिर जब ये पाक हो जाएँ तो फिर आप मुझे इत्तला दीजिए, तो फिर मैं जो है अज़दवाजी ताल्लुकात कायम करूँगा। तो वो जब बताएं कि ये पाक हो चुकी हैं तो फिर जो है उनको बनाव सिंगार करके आप सल्लम के पास जो है भेजा गया और फिर आप सल्लम रात गुजारने के बाद दिन में वलीमा किए। तो ये जो है बांदी के बारे में ना मालूम होने की वजह से वो बहुत सारे लोग जो है वो सोशल मीडिया पर इसको अटैक का जो है ज़रिया बनाते रहते हैं कि तुम्हारे नबी जो है ऐसे किए थे जंग खैबर के मौके से। तो उस लिहाज से मैं सोचा कि ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि बांदी की इद्दत की मुद्दत एक हैज़ है और जो है खुला वाली की वजह है इद्दत की मुद्दत सिर्फ एक महीना है, और खुला में जो है सिर्फ एक तलाक वाक़ होती है। तो खुला लेने के बाद जो है अगर कोई बीवी को बात समझ में आती है कि नहीं मैं तो जज्बात में खुद खुला ले ली लेकिन वो पुराना ही शौहर ठीक था तो उससे निकाह करना चाहे तो अभी दो चांस बाकी हैं, तो इस लिहाज से वो कर सकती है। तो इस लिहाज से मैं सोचा कि जो है इद्दत के बारे में थोड़े से मालूम आपको जो है मिल जाएँ कि इद्दत की मुद्दत मुतल्लका का कितनी है और वफात वाले बेवा की कितनी है और खुला वाले की कितनी है और बांदी की कितनी है, और इन तमाम दरमियान में जो है वो औरत जो है वो ससुराल में ही गुजारेगी, और ससुराल में जब गुजारेगी तो उसका नान नफका कौन देगा? तो फिर शौहर देगा, और अगर शौहर वफात पा गया है तो फिर जो है उसकी प्रॉपर्टी से दी जाएगी, और उसके बाद जो है जब इद्दत गुजर जाएगी तो वो अपने घर चली जाएगी और ये अपने घर रह जाएगा। तो इस लिहाज से जो है इस्लामी शरीयत में सबसे ज़्यादा अगर ज़ोर दिया गया है तो आप देखेंगे कि आयली ख़ानदान, शौहर बीवी के मामले को सबसे ज़्यादा जो है इम्फसाइज किया गया है। सूरह बकरा में देखिए, सूरह निसा में देखिए, फिर जो है आपको जो है ये सूरह अहज़ाब में मिलेगा, सूरह नूर में मिलेगा, फिर सूरह तलाक में, यानी माँ बाप के हकूक़ पर ज़्यादा आपको कुरान की आयत नहीं मिलेगी, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर आयत मिलेगी तो शौहर बीवी का हुकूक व फ़राइज़ में। क्यों? क्योंकि ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, ये कायदा कानून के बंधन में बंधेंगे तभी जा करके गाड़ी चल पाएगी। वालदेन और औलाद का तो कुछ नेचुरल जो है अलाइंस रहता है, लिहाजा वहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा हुस्न सलूक की ताकीद रहेगी, उफ ना करो, हुस्न सलूक करो, खिदमत करो, ये वो हुकूक व फ़राइज़ की बात वहाँ पर ज़्यादा नहीं रहेगी। हुकूक व फ़राइज़ की ज़्यादा डिटेल आपको रहेगी शौहर बीवी के हुकूक में। ये पहला ईंट मजबूत हो गया तो ये पूरी इमारत इंशाल्लाह ठीक जाएगी। तो इस लिहाज से जो है हम लोगों को भी जो है अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम लोगों को खुश खुर्रम अज़दवाजी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे, और हुदूदुल्लाह के अंदर रहते हुए जो है अज़दवाजी हुकूक व फ़राइज़ के जो है अदा करने की तौफीक दे, ताकि हम लोग एक साले जोड़ा जो है बन करके अल्लाह के सामने पेश हों, और हम दोनों शौहर बीवी या सब जितने जोड़े हैं साले वो फिर जन्नत में भी वैसे ही जो साले जोड़े उनको ज़िंदगी गुजारना मैसर हो सके। अल्लाह ताला से दुआ है कि अमल की तौफीक अता फ़रमाए। सुभान अल्लाह बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, व नस्तग़फिरुका, व नतूबु इलैक।